हम फॉरेनर जाते हैं घूमने के लिए, और इंडिया में ऐसी ऐसी जगह है पूछिए मत। दे देखिए कितना अच्छा वाटरफॉल हो रहा है, मज़ा आ गया ये हरियाली देख के, पानी देख के, एकदम जमीन पानी है और बाकी सब बढ़िया है। और आपको मैं दिखाता हूँ। मैं तो बीच में शूट करना चालू किया है। अभी यहाँ से जब मैं बेस पे जाऊँगा तो वहाँ मैं आपको दिखाऊँगा कि कितना अच्छा जंगल है, कितना प्यारे जंगल है, कितना अच्छा है। बहुत मज़ा आ रहा है भाई शूट करके, बहुत मज़ा आ रहा है। और जगह भी हम लोग जाएंगे, ऐसे ऐसे कुछ जगह हैं जहाँ हम वीडियो बना के आपको दिखाएंगे। ये देखिए कितना अच्छा लग रहा है। गाइस हम लोग जानवर का शूटिंग करने आए हैं, जो हम अभी नीचे जा रहे हैं। हमारे सर नीचे गए हैं कुछ करने के लिए, फ़ोटो वोटो निकालने के लिए। तो यूट्यूब में तो ऐसे नहीं डालते। अब आपको मैं दिखाता हूँ इतनी प्यारी लोकेशन, इतनी प्यारी। ये एक और वाटरफॉल जहाँ पे हम शूटिंग कर रहे हैं। ये देखिए ये लैंड शॉट लग रहा है। ये जहाँ हम देख रहे कितना मज़ा आ रहा है। और ये देखिए
कितना ब्यूटीफुल जगह है। यहाँ देखिए लिखा भी है, यहाँ से नीचे कूदना सब मना है। ये हमारा दर्शन हो रहा है। अब जाएगा उसमें, आप लोग प्लीज़ सपोर्ट करिएगा, लाइक करिएगा और शेयर करिएगा। अभी और दिखाऊंगा आप लोग को।